My star, my lucky station, star, star, star. So ऑस्ट्रेलिया में बी डबल ट्रक्स चलते हैं। ये सिंगल है। जो बी डबल होता है उसके पीछे एक और ट्रेलर होता है। ये एचसी में आता है, हैवी कॉम्बिनेशन में। यहाँ पे भी स्क्विड गेम चल रहा है। स्क्विड गेम हर जगह देखो, टीवी पे, इंटरनेट पे, टिकटॉक पे, यूट्यूब पे, द स्क्विड गेम। गाइस, इस ट्रक को ऑस्ट्रेलिया में कहते हैं बी डबल एमसी, मल्टी कॉम्बिनेशन, क्योंकि सामने प्राइम मूवर होता है, अपनी लाइन में रहा है, so उसके दो ट्रेलर होते हैं ना। He's literally trying to jump into my lane. So है बड़ा आगा, ले ले ब्रेक, कॉफी पी ले। We are in Sydney right now. देखो इन लोगों को just bumping each other for no reason. हर किसी को आग लगी हुई है। Maybe मैं कंट्री साइड रहता हूँ, वहाँ पे ऐसा नहीं होता, but this city is big. यहाँ पर हर कोई एक दूसरे को क्रॉस करना चाहता है और जल्दी से जल्दी पहुँचना चाहता है। My goodness. खड़ जा साड़िया, मैं भी तो जाना है। यहाँ पे ना लेफ्ट साइड पे एक ऑरेंज कलर की मुस्टैंग खड़ी होती थी यहाँ पे। I love that car. खड़ी है? नहीं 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 ना, बिकी होगी। चलो, anyway, मैं फ़ोन नीचे रखता हूँ, unless it's gonna be a big fine for me. So finally we are here. Check out this bike. ये है हायाबुसा। So अब हम इसको गुरुद्वारा साहिब में माथा टेकने के लिए जा रहे हैं, because we bought a new toy on the way to Sydney गुरुद्वारा साहिब. It's 27 degrees, गर्मी बहुत है।